ऐसा क्या हुआ जो मेरी बॉडी 2 महीने में ऐसे से ऐसी होगी? तो कैसे हो मेरे सही भाइयों, मैं हूँ आपका दोस्त गोकुल देवेंद्र। तो भाइयों मेरी बॉडी होगी एकदम गोल, क्योंकि 2 महीने में ना मैंने वर्कआउट ढंग से करा ना डाइट, बिकॉज मेरी तबीयत थोड़ी खराब चल रही थी। बट मैं अब पूरा एकदम रिकवर हूँ। अब अपना वर्कआउट, डाइट और डिसिप्लिन में वापस आने की पूरी कोशिश करूँगा और अपने रीबिल्ड फेस को आपके साथ पूरा ट्रांसपेरेंट रखूँगा, जिससे आपको अपने ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत हेल्प मिलेगी। तो भाइयों जल्दी से जल्दी जाके फॉलो कर लो और सपोर्ट दबा के करो, क्योंकि अब टाइम है चेंज होने का। थैंक यू।